गुड मॉर्निंग गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। सबसे पहले तो आप भाई मौसम चेक करो, ये देखो ठंडी ठंडी हवा चल रही है और ये चेक करो भाई क्या मौसम हो रहा है आज का। धूप भी निकल रही है, ऐसी खतरनाक हवा चल रही है। मतलब ये पेड़ की छाया में मैंने अपनी बाइक खड़ी कर रखी है और बहुत मजा आ रहा है। ठीक है, अभी बात कर लेते हैं मेन चीज की। ये चेक करो, ये खड़ी है हमारी हंटर। अगर आपके पास भी कोई ऐसी बाइक है जिसमें रियर टायर में डिस्क है और फ्रंट में डिस्क है, तो कभी ना कभी आपने ऐसी प्रॉब्लम जरूर फेस करी होगी कि आपके रियर वाली जो डिस्क है उसमें से एक नॉइस आती है, बहुत ही गंदी वाली। तो इसको आप कैसे चेक कर सकते हैं और इसको सही कैसे कर सकते हैं, ये मैं आज आपको इस व्लॉग में बताने वाला हूँ। व्लॉग बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार होने वाला है, आप लोग लास्ट तक जरूर देखना। और अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। गाड़ी को हमने कुछ इस प्रकार लगाया है तिरछा करके, क्योंकि यहाँ पे अगर इधर रखता तो फोन बहुत गर्म हो जाता धूप में। और ये मेरा ट्राइपॉड है, अभी यहाँ पे इसको लगाता हूँ फिर आपको दिखाऊंगा कि आप कैसे अपनी बाइक का नॉइस सही कर सकते हो। लो भाई, कैमरा सेट हो गया है और अभी मैं थोड़ा फ्रेम में आ जाता हूँ। उम्मीद है कि आपको मेरी शक्ल दिख रही होगी, अगर नहीं भी दिख रही है तो मेन चीज है ये वाली, यही आपको दिखाना चाहता हूँ आज। छोटा सा पेचकस चाहिए, ये आगे से सीधा है, ये कोई स्क्रू को खोलने वाला पेचकस नहीं है, ये आप चेक कर सकते हो। आपको इसके निकालना है ब्रेक पैड, ये पिन आती है इसमें, इसको निकालेंगे। उसके बाद यहाँ पे इसका मेन काम यही है कि हमको इसकी जो है इसका ये लॉक है, इसको खोलना है। ठीक है, थोड़ा सा ऐसे झटका मारेंगे तो ब्रेक पैड नहीं निकल रहे हैं तो अपने टायर को एंटी क्लॉकवाइज घुमाओ, आराम से निकल जाएंगे। पूरा नहीं घुमाना है, बस इतना घुमाना है कि ये ढीले हो जाएं। और ये चेक करो, एक तो आ गया और दूसरा भी आ गया। ठीक है, तो अब बात कर लेते हैं नॉइस की। अगर नॉइस आ रहा है तो सबसे पहले आपको अपने ब्रेक पैड चेक करने पड़ेंगे। और हमारा फोन हो चुका है गर्म, कर रहे थे हम इसकी ब्रेक पैड की। अगर आपके ब्रेक पैड आपको लग रहे हैं कि खुरदुरे हैं तो एक बार आप इनको रेग मार से रगड़ लेना, जितना भी खुरदुरापन है वो सारा गायब हो जाएगा। और उसके बाद आपको चेक करना है अपनी डिस्प्ले, ये चेक करना बहुत जरूरी है। डिस्प्ले इसको बोलते हैं। तो एक बार टायर घुमा के आप अपनी क्लॉकवाइज घुमा के एक बार चेक कर लो, एक आंख बंद करके देख लो कि कहीं से मुड़ी हुई तो नहीं है आपकी डिस्प्ले। ये आ गया, ये हो गया दूसरा पॉइंट आपका। ठीक है, जो आपको चेक करना है अपनी बाइक में। तो मेरी डिस्प्ले एकदम ओके है। और जो तीसरी बात है, सबसे इम्पोर्टेंट बात है, अपने टायर को घुमाते रहो और हाथ से चेक करो कि आपके टायर की डिस्क प्लेट पे कहीं पे खुरदुरापन तो नहीं आ रहा। ओके है हमारा एकदम। तो अगर ये सब चीज आपकी कंप्लीट है तो आपकी बाइक में कभी भी नॉइज नहीं आ सकती, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, अगर इन सब चीजों में कोई सी भी प्रॉब्लम आपकी बाइक के साथ हो रही है तो मैंने बता दिया इसका करना क्या है, इसका सॉल्यूशन क्या है। आपको इसको रेगमार से थोड़ा सा रगड़ दो। अगर डिस्क पैड में प्रॉब्लम है तो एक बात जरूर याद रखना कि आपको ब्रेक नहीं मारने। अगर आप ब्रेक मारोगे तो भाई आपका जो ब्रेक का कैलिपर है वो बाहर आ जाएगा और फिर आपका और काम बढ़ जाएगा। तो ये बात दिमाग में बिठा लेना। अगर आप अपनी बाइक का ब्रेक शू निकाल रहे हो और उसके बाद आपको ब्रेक बिल्कुल नहीं दबानी। ठीक है, पिछला ब्रेक हो गया, अभी आ जाते हैं आगे वाले पे। तो आगे वाले में भी सेम यही प्रोसेस है जैसे पिछले वाले में था। आपको यहाँ से इसकी पिन खोलनी है, इसकी थोड़ा अलग प्रकार की पिन दे रखी है इन्होंने। ये क्या लोहे वाला लगा रखा है, अच्छा ये निकालने के लिए। ठीक है, तो आपको ये पिन निकालनी है। उसके बाद आपको ब्रेक शू निकालने हैं और फिर वही सेम प्रोसेस जो मैंने पिछले टायर में चेक करा था। सबसे पहले ब्रेक शू चेक करो, उसके बाद
अपनी डिस्प्ले चेक करो कहीं से मुड़ी हुई तो नहीं है, और उसके बाद फिर उस पे थोड़ा हाथ लगा के देखो कि आपकी डिस्प्ले पे कहीं पे खुरदुरापन तो नहीं है, क्योंकि इसकी वजह से भी बहुत आवाज़ आती है। ये देखो भाई, बहुत सारी भेड़ें जा रही हैं। मैं लाइन के लाइन, अभी कितनी है ये, कम से कम 50 से 100 तो आगे चली गई, और अभी भी लाइन लग रही है इनकी। ऐसी कितनी लंबी लाइन है। अरे छोटे वाला छोटे वाला देखो, ये वाला, ये वाला, और एक ये रहा। अरे भाई एक ये रहा, ये लो, अब ख़त्म हुई है इनकी लाइन। अभी मैं जस्ट यहाँ पे रुका इनको देखने के लिए। पता नहीं क्या पड़े हैं, बहुत सारे मोटे मोटे से। एक हाथ में उठा के दिखाऊँ आपको, ये है कुछ ऐसा। मेरे को तो कुछ आइडिया नहीं क्या है, इसको फोड़ के देखें कि क्या निकलेगा इसके अंदर से। अरे भाई फूट जा। ये है तो, और ये पेड़ है इसका। अगर आप लोगों को पता है ये क्या है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना, क्योंकि मेरे को जानना है भाई ये है क्या चीज़। ये कुछ इस प्रकार का पेड़ है इसका, और ये इसके पेड़ पे से सारे इसके जो फली कहेंगे इनको, सारे झड़ गए। आपने बीच बीच में देखा होगा कि मेरी वीडियो थोड़ी धुंधली हो जाती है। वो इसलिए क्योंकि जब भी मेरा ये फ़ोन हीट होता है, गर्म होता है, उसकी वजह से कैमरे के लेंस में एक भाप बन जाती है, और वो भाप ऐसे गोल गोल करके पूरे लेंस में फैल जाती है। तो ये पता नहीं क्या चक्कर है इस फ़ोन का, हीटिंग की वजह से ही इसका जो कैमरे का लेंस है वो धुंधला हो जाता है। अब भाई ये प्रॉब्लम सबके साथ होती है, मेरे साथ ही हो रही है ये तो आप लोग कमेंट करके बताओ। मेरा ये फोन है कौन सा फोन है ये, MI का फोन है, Xiaomi 12 Pro। बताना जिसके पास भी है उसके साथ भी ये प्रॉब्लम कभी हुई है क्या, या सिर्फ मैं ही एक ऐसा हूं जो मेरे साथ हो रही है। अभी तो सब नॉर्मल है, क्योंकि अभी ये फोन है ठंडा। जैसे ही इसकी बॉडी गर्म होगी, ये भाई धुंधला होना चालू हो जाएगा। ये प्रॉब्लम है इसके साथ। दाढ़ी चेक करो भाई, अभी अभी दाढ़ी बनवा के आए हैं। एक सेकेंड, ये थोड़ा गंदा हो रहा है शीशा। हाँ अब चेक करो, ये देखो। अभी तो छोटी है ये मेरे हिसाब से। मैं आपको बताऊं कितनी बढ़ाऊंगा इसको। ये यहाँ तक, ये वाली यहाँ हो जाएगी आगे वाली, और पीछे वाली नहीं, साइड वाली यहाँ तक। इतनी ज़्यादा वो भी नहीं रखने का, ज़्यादा भारी भारी भी नहीं रखने का, लेकिन थोड़ी अभी और बढ़ेगी इतनी। ये ऐसे जाएगी, फिर ऐसे। इससे जो लुक निकल के आएगी ना, एकदम अच्छी लुक निकल के आएगी। आप लोग कमेंट में बताओ कैसी लग रही है। ये चेक करो, 9:30 बज रहे हैं, और मैं इसी वेब में था कि कल मैंने व्लॉग एंड कर दिया होगा, आज उसको अपलोड लगाना है और बस हो जाएगा। लेकिन कल हमने व्लॉग ही नहीं एंड करा, बताओ। और मैं इसको लगा देता हूँ 8 बजे अपलोडिंग पे, तो मुश्किल से ये 12 बजे से पहले, यानी कि 5-10 मिनट पहले ये अपलोड हो जाता है। मतलब इसको 3 से 3.5 घंटे, ज़्यादा भी लग जाते हैं कभी कभी, और कभी कभी जल्दी भी हो जाता है। वो डिपेंड करता है इंटरनेट की स्पीड पे। मेरे को यहाँ पे अपलोड नहीं करना पड़ता, मेरे को इसके स्पेशल ऊपर जाना पड़ता है अपलोड करने के लिए, क्योंकि वहाँ पे आती है 1 से 1.5 MB की स्पीड। तो आप समझ ही सकते होगे कि 4K की वीडियो कितनी देर में अपलोड होती है। तो इसलिए चैनल को लाइक करो, वीडियो को सब्सक्राइब करो। सुबह सुबह दिमाग खराब हो गया। वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में, बाय।